एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर नजीब है और मैं एक सर्टिफाइड कैरोप्रैक्टर हूँ। और आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर लेके आया हूँ मैं कि जिन ट्रीटमेंट्स के लिए आपको पहले दिल्ली, मुंबई और बैंगलोर जैसी मेट्रो सिटीज़ जाना पड़ता था जिन कायरोप्रैक्टिक और ऑस्टियोपैथी ट्रीटमेंट्स के लिए, अब वही ट्रीटमेंट्स एट वेरी अफोर्डेबल प्राइसेस आपके पास शिफा हॉस्पिटल में मौजूद हैं। तो आप अपने सारे प्रॉब्लम्स लेके शिफा हॉस्पिटल आइए और मैं आपसे मिलूंगा वहाँ मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे को दोपहर में 2 से 5 के बीच में। तो आपसे अब इंशाल्लाह मुलाकात होती है शिफा हॉस्पिटल में। अस्सलाम वालेकुम।